गांव में एक बड़ा चिल घुस आता है। गांव का किसान आदमी रस्सी से पकड़कर पिंजरे से बंद कर देता है। इधर ईगल छटपट होकर भूख प्यास से तड़पता है। ये देखकर बड़ा कबूतर आती है, बाज की आवाज महसूस करती है और पिंजरे के पास पहुंचती है। अपनी तेज चोंच से ताले को तोड़ दिया है। ईगल आजाद हो जाता है। दोनों छुपते छुपे गांव से भाग जाते हैं। बाज रोने लगता है। फटाक से किसी ने भी लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब नहीं किया था।